अगर आपके घर में बिल्ली है तो यह वीडियो आखिर तक जरूर देखिए, क्योंकि आपकी बिल्ली दिन में कई बार आपके सामने ऐसे काम करती है जो आपको बिल्कुल नॉर्मल लगते हैं, लेकिन हकीकत में उनका मतलब बहुत गहरा होता है। ज्यादातर कैट ओनर्स समझते हैं कि बिल्ली बस सोती है, खाती है और अपनी मर्जी करती है, लेकिन सच्चाई ये है कि बिल्ली हर पल ऑब्जर्व और प्रोटेक्ट कर रही होती है। आपने देखा होगा, बिल्ली अचानक उठती है और पूरे घर में खामोशी से घूमने लगती है। ज्यादातर लोग कहते हैं यह बस क्यूरियस है, लेकिन हकीकत में यह टेरिटोरी इंस्पेक्शन होती है। बिल्ली के लिए घर सिर्फ घर नहीं होता, यह उसकी किंगडम होती है और वह रोज चेक करती है कि कहीं कोई नई स्मेल या कोई खतरा तो अंदर नहीं आया। अगर